हेलो गाइस, आज मैं आप सभी के साथ एक काढ़े की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। जबरदस्त होममेड रेमेडी है ये, 100% काम करता है। मौसम चेंज होते ही बॉडी में बहुत सारी दिक्कतें आती हैं, जैसे कि गले में दर्द होना, सीने में जकड़न, सर्दी जुकाम होना, खांसी आना। इन सभी का एकमात्र घरेलू नुस्खा है ये काढ़ा। ये काढ़ा बनाकर आप पियेंगे तो 100% रिजल्ट मिलेगा। तो आइए देख लेते हैं इसकी रेसिपी, इसमें लगने वाली चीजें। काढ़ा बनाने के लिए हम लेंगे यहाँ पर 10 से 15 तुलसी के फ्रेश पत्ते, अच्छे से वॉश कर लेंगे। इसके अलावा लेंगे हम यहाँ पर लेमन ग्रास। लेमन ग्रास एक हरी घास होती है, जिसे हम देसी भाषा में जराकुश बोलते हैं। वीडियो में आप देख पा रहे होंगे ये हरी लंबी पत्तियां। तो ये हमें लेनी है, ये किसी भी किराने शॉप पे मिल जाएंगी या फिर ऑनलाइन। और हम लेंगे 2 से 3 टुकड़े अदरक के। इसके अलावा हम लेंगे 2 हरी इलायची। ये हम 1 सर्विंग के अकॉर्डिंग ले रहे हैं सामान। और 4 लौंग लेंगे और 10 से 12 काली मिर्च। इनके अलावा हम लेंगे नमक, 2 चुटकी नमक लेना है हमें, ये बहुत जरूरी है। और लेंगे हम गुड़। गुड़ हमें इतना ही लेना है 1 सर्विंग के लिए या फिर 2 सर्विंग के लिए। और हम लेंगे 1 गिलास पानी, 1 गिलास से थोड़ा सा ज्यादा पानी लेंगे। काढ़ा तैयार होने की एक पहचान है कि इसका जब हाफ बचेगा तभी हमारा काढ़ा रेडी होगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। हम लेंगे यहाँ पर एक ओखली, इसमें सारे इंग्रेडिएंट्स डाल देंगे। लेमन ग्रास, गुड़ और नमक को हम सीधे पैन में डालेंगे। बाकी की चीजों को हम कूट लेंगे अच्छे से। ये चीजें आप मिक्सी में भी बारीक कर सकते हैं, बट इसमें कूटने के कुछ अलग ही फायदे हैं, कुछ अलग ही प्रॉपर्टीज हैं, जैसे कि सिल पर और इस तरीके की पत्थर की ओखली पे कूटना। ये देखिए हमारा मिक्सचर रेडी हो गया है। तो चलिए अब हम गैस की तरफ चलते हैं और पानी डालेंगे 1 गिलास इसमें, और तैयार किया हुआ मिश्रण डाल देंगे इसमें। और बाकी की चीजें भी हम इसमें ऐड कर देंगे, जैसे कि गुड़, लेमन ग्रास, और ये जो मसाला हमने कूटा था ओखली में, उसका थोड़ा सा पानी हमने इसमें डाल दिया है। और लेमन ग्रास डाल दिया, अब गुड़ डाल दिया और नमक डाल देंगे और इसमें उबाल आने देंगे। तो दोस्तों, काढ़ा बनाने की कुछ टिप्स हैं, जैसे कि पहली टिप, गैस फ्लेम हमको बिल्कुल सिम कर देनी है। सिम फ्लेम पे ही हम इसे कुक करेंगे। और दूसरी टिप, जब तक ये काढ़ा खोलते हुए आधा नहीं हो जाता तब तक हम इसे पकाएंगे, तभी इसकी सारी इंग्रेडिएंट्स की प्रॉपर्टीज इस पानी में आ पाएंगी और फिर आपको इससे फायदा होगा। थर्ड टिप, हमको प्लेट से इसे कवर कर देना है और कवर करके इसे कुक करना है हाफ होने तक। तो ये देखिए ये हाफ हो चुका है क्वांटिटी में अपनी। अब हम इसे छान लेंगे, गैस फ्लेम ऑफ कर देंगे। तो अभी मैं दिखाती हूँ आपको, ये पकते हुए बिल्कुल इसका हाफ हो चुका है। जितना हमारा पानी था उसका जस्ट हाफ हो चुका है। इसका मतलब ये परफेक्ट काढ़ा बनकर रेडी हुआ है हमारे सर्दी और जुकाम खांसी के लिए। ये देखिए, तो ये इतनी जबरदस्त काढ़ा रेसिपी है कि आप इसे बनाएंगे तो आपको जरूर डेफिनेटली फायदा होगा। आप इसे जरूर ट्राई करें अपनी सर्दी जुकाम और जकड़े में। तो हम इसे सर्व कर लेंगे और इसे आप किसी भी बिस्किट के साथ ले सकते हैं, हेल्दी बिस्किट के साथ। टेस्ट बढ़ाने के लिए आप इसमें नींबू ऐड कर सकते हैं। नींबू में विटामिन सी होता है, जो कि एंटीबायोटिक का काम करता है, यानी कि हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है, हमारा इम्यून सिस्टम और ज्यादा स्ट्रांग करता है, बीमारी से लड़ने से बचाएगा। तो आप चाहे तो इसमें लेमन भी ऐड कर सकते हैं। तो ये था हमारा घरेलू नुस्खा। आई होप कि आपके लिए काफी यूजफुल होगा और आपको पसंद आएगा। तो गाइज, अगर ये रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज लाइक और शेयर कीजिएगा और मेरा चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। थैंक यू, बाय बाय एंड टेक केयर।